सब्सक्राइब करिए आर्यवर्त इंडिया यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाइए सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये एकदम फ्री है। नमस्कार दोस्तों, आर्यवर्त इंडिया में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं कान में साएं साएं की आवाज़ के बारे में। ऐसा कई बार होता है जब कान में पानी चला जाता है, या और भी दूसरे बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिनके कारण आपके कान में साएं साएं की आवाज़ आने लगती है। आप घर में बैठे हैं, आप चल रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, आपके कान से ऐसी आवाज़ें आती रहती हैं। तो यदि आपके कान से कोई ऐसी आवाज़ आ रही है, तब आप उसे ठीक कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे आपको कान में कुछ नहीं डालना है, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि आपको सर्दी होती है तो भी साएं साएं की आवाज़ कान में सुनाई देती है। तो यहाँ आपको कुछ चीज़ें खानी हैं। क्या करना है आपको? सौंठ, गुड़ और घी तीनों को आपको साथ में खाना है। और जब ये तीनों आप साथ में खाएंगे तो जो आपके कान में साएं साएं की जो आवाज़ आ रही होती है, वो आवाज़ तो ठीक हो जाएगी और आपको इसको निश्चित तौर पे लाभ मिलेगा। तो उम्मीद है कि जो जानकारी मैंने आपको दी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और बातों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करिए, साथ ही कमेंट तो निश्चित तौर पे करिए कि आप और किन टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।